अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद खलील कादरी। आप देख रहे हैं चैनल बगदादी मॉडिफिकेशन फैसलाबाद। करोला GL आई है। इसमें गियर में प्रॉब्लम आ रहा है इसके कि सेकंड गियर में जब 20-30 पे गाड़ी जा रही है, अगर स्लो होने पर इसको फर्स्ट गियर में करते हैं तो गियर बहुत ज़्यादा आवाज़ करके फिर गियर लगता है। तो इसके गियर के अंदर मसला है, तो इसको खोलते हैं। ये इसका ये लेफ़्ट साइड वाला गुड एक्शन निकाल लिया है। ये इसका बूट फटा हुआ है, ये बूट में नया अब डल जाएगा। तो गियर नीचे उतारने से पहले इसका गियर ऑयल जो है वो सारा निकाल लेते हैं। ये इसका ड्रेन नट है। खड़ी गाड़ी को पहला गियर लगाएं तो ये सही लगता है, लेकिन जब सेकंड गियर में जा रहे हों और ब्रेक का थोड़ा सा असर करें और फर्स्ट गियर में गाड़ी करें तो बहुत मुश्किल से लगता है। तो इसका सैक्रोमाइज़र जो होता है वो घिस जाता है, तो वो नया डालना पड़ता है इसमें। तो ये गियर बाहर आ रहा है, तो इसको अभी हम बाहर निकाल कर फिर गियर वाले के पास लेके जाएंगे और इसका खुलाकर फिर इसकी गाड़ी वगैरह जो भी है इसको चेक कराते हैं। ये बाहर आ गया गियर। इसका क्लच बेरिंग चेक करते हैं। ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। ये भी नया डलेगा। ये गियर वाले के पास आ गए हैं, खोलना शुरू कर दिया इसको। अब ये सारा गियर खोलेगा और फिर देखेगा कि इसकी गरारी जो है सैक्रोमाइज़र ही ख़राब है या इसका कोई और भी प्रॉब्लम है। उस पर इसकी बेरिंग भी चेक कर लेगा। वैसे करोला गाड़ियों में यही एक प्रॉब्लम आ रहा है, इसका पहला गियर ही ख़राब होता है ज़्यादातर। ये इसका गुच्छा है और ये इसकी बड़ी गरारी जो है ये पहले गियर की गरारी है। इसका सैक्रोमाइज़र जो है ये चेंज करेंगे और ये इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी गाड़ी। ये खोलना शुरू कर दिया है। ये थोड़े बहुत ज़्यादा इसकी प्रेस हुई होती है। सैक्रोमाइज़र इसने नया डाल दिया है और ये फिटिंग शुरू कर दी है, जो कि प्रेस पे ये नहीं करते, ये इसी तरह ही थोड़े की मदद से करते हैं। ये इसकी गरारियों की फिटिंग हो रही है। ये लास्ट पे इसका बेरिंग है। ये मुकम्मल करवा के ले आए हैं हम, और इसकी एक्सेस सील और शिफ्टर के बोर्ड जो हैं ये नए डाल दिए हैं। ये देखें, ये दोनों साइडों के दोनों एक्सल के, और ये क्लच बेरिंग जो आवाज़ कर रहा था ये भी नया ले आए हैं। ये आंगड़ा इसका बेरिंग का, जिसमें बेरिंग फिटिंग होता है और वर्किंग करता है इसकी मदद से। ये नया बेरिंग है। दोस्तों, ये गियर जब भी खुलाएं या खोलें तो बेरिंग इसका लाजमी चेक कर लेना चाहिए। अगर हल्का सा भी आवाज़ कर रहा हो तो ये चीज़ चेंज कर देना चाहिए और इसको ग्रीस करके
तो फिर इसको फिट करें। और ये मूव होता रहता है तो थोड़ा सा फिर आसान हो जाता है। खुश्क चलता है तो ये ख़राब हो जाता है यहाँ से, क्योंकि बैरिंग के अंदर तो ग्रीस कंपनी ने जो की होती है वही होती है, बाद में नहीं होती। तो बाहर ये चूल के ऊपर चलता है और आंगड़े में जहाँ फिटिंग होता है वहाँ पर इसको ग्रीस लाजमी करनी है। ये इस तरह लॉक होते हैं इसका, और इसको इस तरह फिटिंग हो जाता है इसके ऊपर। और थोड़ा सा इसको पुश करें और ये लॉक हो जाता है यहाँ पर अंदर से गोली के साथ, और ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है। और इसका बूट जो है वो लाजमी फिटिंग करना है आपने, वरना अंदर मिट्टी जाएगी और बैरिंग भी जल्दी ख़राब होगा और क्लच प्लेट भी। अगर बूट फटा है तो ये नया मिल जाता है, कबाड़ मार्केट से मिल जाता है, तो ये आप नया फिटिंग करें। अब गियर की फिटिंग शुरू हो गई है, इसको उठाकर इंजन के बराबर कर दिया है और इंजन के साथ अभी फिटिंग करना है। ये देखिए, ये इसके बराबर आ गया बिल्कुल। सॉरी, ये नीचे इसका पिछला बैक वाला फंडिशन, और ये नीचे इसकी जो है गाड़ी होती है, ये गियर के बिल्कुल नीचे होती है। इसको खोल कर फिर गियर के कावले खुलते हैं और गियर नीचे आता है। अब ये उसकी फिटिंग हो रही है। और ये है इसका क्लच सिलेंडर, जो ऊपर से फिटिंग होता है, सल्फ के साथ ही लगा होता है। बना रहे हैं। ये मुकम्मल हो गया है। और ये एक्सल, इसका बोर्ड नया डल गया है, और इसको सीधा रख के थोड़ा सा इसको पुश करेंगे तो ये लॉक हो जाएगा, और फिर इसको हब में फिटिंग कर दें। ये स्पोर्ट आर्म यानी कि चिमटा, ये 17 नंबर के इसके नट और बोल्ट हैं, और ये 32 नंबर का एक्सल का नट है। इसको थोड़ा से बड़े राड से कसाई दी जाती है। और ये बैटरी बॉक्स है, ये तकरीबन मुकम्मल हो गया है। और ये एयर सिलेंडर का बॉक्स है फिल्टर का। ये फिल्टर भी इसका बहुत ख़राब था, ये भी नया डल गया है। और ये लेफ्ट साइड का व्हील लगा कर और इसको डाउन कर लेते हैं, और उसके बाद फिर इसमें गियर ऑयल और इसका साथ में इंजन ऑयल भी चेंज कर दिया है। ये 2.25 लीटर 2.5 लीटर इसमें गियर ऑयल डलेगा। ये पैप की मदद से इसको आप डाल सकते हैं। अगर आपके पास गन है तो गन से भी आप डाल सकते हैं। और जो इंजन ऑयल है ये 3.5 लीटर होता है इसमें। और इसका पानी चेक करके अब इसको स्टार्ट कर दिया है, तो ये गाड़ी मुकम्मल हो गई है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। पाकिस्तान जिंदाबाद।